અમદાવાદની હાલત અત્યારે ઇટલી જેવી છે આ એટલા માટે કહેવું પડ્યું કે અમદાવાદના જે રસ્તા છે તે રસ્તા ઉપર પાણી ભરાઈ ચૂક્યું છે અને અમદાવાદ મ્યુનિસિપલ કોર્પોરેશનની પોલ ખુરી ગઈ છે બાર હજાર કરોડનું બજેટ ધરાવતી આ કોર્પોરેશનમાં ચોમાસામાં તેમના વહીવટના કેવા ધજિયા ઉડ્યા છે તે અમદાવાદીઓ સારી રીતે જાણે છે અને વિપક્ષના નેતા પણ હવે મેદાને આવ્યા છે વૈષ્ણવ તો તેને કહી જે પીર પરાહી જાનાને રે નમસ્કાર આપ જો રહ્યા છો નવ જીવન ન્યૂઝ અને હું છું આપની સાથે તૌફિક છે છેલ્લા બે દિવસથી ગુજરાતમાં અતિ ભારે વરસાદ વરસી રહ્યો છે અને અમદાવાદની જ વાત કરીએ તો કરોડો રૂપિયાનું બજેટ ધરાવતું આ કોર્પોરેશન છે તે વારંવાર દાવા કરતા હોય છે કે ચોમાસામાં કોઈ જગ્યાએ પાણી નહીં ભરાય તેમજ જે ગટારો છે તે પણ સાફ કરી દેવામાં આવી છે પરંતુ અત્યારે જો તમે અમદાવાદના રસ્તા પર નીકળો તો ઢીચડ સમા કેટલા વિસ્તારોમાં પાણી છે સિંધુ ભવન જો રોડ જે વીવીઆઈપી તરીકે ઓળખાય છે ત્યાંની પરિસ્થિતિથી પણ સૌ કોઈ લોકો વાકેફ છે અમદાવાદ મ્યુનિસિપલ કોર્પોરેશન ના વહીવટી તંત્રની ની અને ચૂંટાયેલા પદાધિકારીઓની જેવી પોલ ખુલી છે તેને લઈને વિપક્ષના નેતા શહેજાદ ખાન પઠાણ મેદાને આવ્યા છે दो दिन से हो बरसात ने अहमदाबाद मुंसिपल कॉरपोरेशन के प्रशासन और भारतीय जनता पार्टी की पोल खोल के रख दी है एक तरफ बरसात के पहले प्री मॉनसून के नाम पर कहीं ना कहीं अहमदाबाद शहर की जनता को गैरमार्ग दौड़ने का कार्य होता है प्री मॉनसून प्लान एक समान से एक मजाक बन के रह चुका है अहमदाबाद में पिछले दो दिन से लगातार बरसात हो रही है लेकिन ऐसे कई विस्तार है जहाँ चार चार पाँच पाँच घंटे से बरसात नहीं हो रही है लेकिन फिर भी अभी भी पानी भरा हुआ है कहीं ना कहीं पानी भरने से अहमदाबाद शहर की जनता को काफ़ी तकलीफ़ झेलनी पड़ रही है एक तरफ अहमदाबाद मुंसिपल कॉरपोरेशन की ड्रेनेज लाइन हो या स्टोम वाटर लाइन हो कहीं ना कहीं वो बिल्कुल फेलियर साबित दिखाई दे रही है पिछले दो दिवस में अहमदाबाद मुंसिपल कॉरपोरेशन की ऐसी कोई बड़ी मशीनरी बारह हजार करोड़ रुपए का बजट होने के बाद भी जब अहमदाबाद शहर में बरसात की आफत आती हो और अहमदाबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की ऐसी कोई बड़ी मशीनरी जब सड़कों पर बरसात का पानी निकालने के लिए ना रखी जाती हो तो ये बताता है कि अहमदाबाद कॉरपोरेशन के अधिकारी कितने लापरवाही पर हैं पिछले दो दिन से बरसात हो रही है एक भी बड़े कक्षा का अधिकारी सड़कों पर दिखाई नहीं देता एसी चैम्बरों में बैठकर कहीं ना कहीं सिर्फ ऑर्डर देने में आ रहे हैं लेकिन उन ऑर्डर का पालन नहीं किया जा रहा है बरसात के पहले ठीक से कैचपिट की साफ सफाई नहीं हुई बरसात आने के बाद भी जेटिंग मशीन जा लगाने थे अभी तक वो नहीं लगे सुपर सकर मशीन रोड पर दिखने थे वो नहीं दिखाई दे रहे हैं यह साफ बताता है कि प्री मानसून प्लान की धचिया उड़ चुकी है कल सदन में कांग्रेस पार्टी प्री मानसून के नाम पर कितने करोड़ों का खर्च किया गया है वो सवाल को लेकर और इस पूरे खर्च पर विजिलेंस तपास की मांग की जाए क्योंकि आज अहमदाबाद शहर की जनता की जो परिस्थिति हो रही है वो कहीं ना कहीं अहमदाबाद कॉरपोरेशन के अधिकारी और भारतीय जनता पार्टी के वजह से हो रही है पिछले 19 साल से भारतीय जनता पार्टी अहमदाबाद मुंसिपल कॉरपोरेशन में शासन कर रही है लेकिन ठीक से 70 टका लाइन भी अहमदाबाद शहर के सड़कों पर स्टोम वाटर की नहीं डाली गई है यानी कि अहमदाबाद शहर विस्तार में सत्तर टका वाटर लाइन ही पिछले 19 साल से भारतीय जनता पार्टी नहीं डाल पाई ये साफ बताता है कि प्री मानसून के नाम पर सिर्फ और सिर्फ मजाक बनाने का कार्य भारतीय जनता पार्टी ने किया है आज अहमदाबाद कांग्रेस कक्ष अहमदाबाद मुंसिपल कॉरपोरेशन द्वारा एक हेल्पलाइन नंबर भी डिक्लेयर किया गया है कल रात से कई फ़ोन उस नंबर पर आए हैं जनता को काफ़ी तकलीफ है जहां पर पानी भरा है वहां की रेस्क्यू के लिए और जहां पर लोगों के घर में पानी बनाए जो लोग खाना नहीं बना पाए ऐसे फूड पैकेट बांटने का काम कांग्रेस पक्ष द्वारा किया जा रहा है मोहब्बत की दुकान के नाम से हमारे राहुल जी का जो आ, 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 आदेश है वो आदेश को लेकर हम जनता के बीच में जा रहे हैं और मॉनसून रेस्क्यू टीम कांग्रेस पार्टी ने एक बनाई है अहमदाबाद शहर की जनता को आपके माध्यम से ये कहना चाहूँगा कि इस पूरे कठिनाई के समय में कांग्रेस पक्ष आपके साथ जुड़ा हुआ है ये राहुल जी की मोहब्बत की दुकान अहमदाबाद शहर की जनता को जहां पर भी जरूरत होगी वहां पर फूड पैकेट बांटने का कार्य करेगी और जहां पर भी पानी भरा हुआ हो होगा वहां पर अहमदाबाद कॉरपोरेशन के अधिकारियों को ले जाकर वहां का पानी खाली कराने का कार्य करेगी शहजाद खान पठाण सीधा आरोप लगवाया है कि कोई पर व्यवस्थित साफ कर नीचा वाला विस्तार में पानी भरावा छता हजी सुधी

તેમને બચાવવા માટે પર તેમની કોંગ્રેસની ટીમ કામ કરશે આ પ્રકારના સમાચાર જો તમને પસંદ આવતા હોય તો નવજીવન ન્યૂઝ ને આ ચેનલ ને સબ્સ્ક્રાઇબ અને શેર કરવાનું ભૂલતા નહીં વૈષ્ણવજન તો તને કહીએ જે